अस्सलामुअलैकुम। क्या आप जानते हैं दीन इस्लाम के अकॉर्डिंग जब आपको छींक आती है तो आपको क्या दुआ पढ़नी चाहिए या क्या करना चाहिए? इब्ने माजा की हदीस है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी शख्स को छींक आए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे और जो सुने तो वो यरहमुकल्लाह कहे और फिर उसके जवाब में यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम कहे।